अंदर भाई। हाँ भाई। गर्म बहुत हो रही है, इसका कुछ इलाज बताओगे? भाई पानी पी लिए भाई। पानी नहीं भाई, मुझे कार का कंप्रेसर चाहिए यार। कौन सी गाड़ी आपकी है? अरे मुझे चाहिए एक्सयूवी यार, एक्सयूवी का कंप्रेसर। एक्सयूवी का ये देखो भाई रखा। दिखाओ भाई। भाई दिखा दीजिए बड़े भाई। भाई निकाल के दिखाओ जरा। 1 मिनट के बाद दिखा रहे भी। हाँ भाई दिखाओ, जल्दी ये दिखाओ। देखो भाई एकदम फ्रेश कंडीशन में। हाँ भाई एकदम फ्रेश कंडीशन में, देख सकते हैं बिल्कुल न्यू जी भाई। कंडीशन में होगा। जी। और क्या प्राइस रहने वाला इसका? इसका प्राइस भाई आप जानने के लिए व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो व्हाट्सअप करना पड़ेगा ना भाई? जी भाई। भाई क्या एड्रेस है भाई? ये एड्रेस है पूर्णिया कबाड़ मार्केट, सुपान अपार्टमेंट नंबर गेट 2 के सामने, ऋषभ इंडिया प्राइजेस। तो दोस्तों एक बात और, अगर आप कॉल कर रहे हैं, अगर कॉल पिक नहीं हो पा रही है तो व्हाट्सएप पर मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। और बाकी शॉप का नाम ऋषभ एंटरप्राइजेस है, लखनऊ में शॉप होने वाली है।